एक छोटा सा गांव था जहां एक किसान अकेला रहता था। उसके घर के पास एक पुराना बरगद का पेड़ था और वह रोज वहीं से अमरूद तोड़ा करता था। एक दिन किसान ने कुछ अजीब सा महसूस किया। अगले दिन से किसान जानबूझकर पेड़ और झोपड़ी के पीछे छुप गया और उस चिड़िया का पीछा करने लगा। वह चिड़िया रोज अपने बच्चों को अमरूद खिलाने आती थी। कुछ दिनों बाद एक रात बहुत तेज आंधी और जोरदार बारिश आ गई। किसान दौड़ता हुआ बाहर जाता है और चिड़िया के घोंसले को उठाकर अपनी झोपड़ी में सुरक्षित ले आता है। कुछ ही दिनों में घोंसले में अंडे फूट जाते हैं और छोटे छोटे बच्चे चहचहाने लगते हैं। उनकी